अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक खैरियत से हो? SCR CM2 SCR इसमें imei जब काम नहीं कर रहे, आइए देखते हैं कि कैसे फिक्स हो जाता है। ओ देखते हैं। बिल्कुल इसमें काम नहीं कर रहा है अभी। सही है, imei जो अपडेट आता है ना, इसमें काम नहीं कर रहा है। टोंगल इसको ओपन कर ले। सही है, सही है। ये रीड सीरियल नंबर। सही है, उसके बाद इसको ऑफ कर ले। सही, ऑफ करने के बाद सही, कोई भी फाइल सेलेक्ट कर ले। मेरे पास ये फाइल पड़ा हुआ है UK ऑफ, इसका सिर्फ नेम चेंज कर ले। सही, कोई भी फाइल उठा ले इस तरह। सही है, उसका ये नाम चेंज कर ले UK ऑफ। सही, फिर आ जाए CR में, यहाँ पे पेस्ट कर ले। सही है, अभी चेक कर लेते हैं। सही है, चेक कर लें। बिल्कुल हो गया। सही है, ठीक है। कोई भी फाइल हो, यहाँ से मैं बता दूँ ये फाइल कैसे बनता है। सही, कोई भी फाइल। सही है, इसको सिर्फ इसको कॉपी कर ले या फिर पेस्ट कर ले, इसका सिर्फ नाम चेंज कर ले, फिर उसके बाद इसको कॉपी करके SCR में रख ले। सही है, यहाँ सिर्फ पेस्ट कर ले बस।